यूरोप जाना है, यूरोप जाना है, यूरोप जाना है, यूरोप जाना है। भाई सबसे पहले आपके पास हुनर होना चाहिए, इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, वेल्डर, ड्राइवर। अगर आपके पास कोई भी हुनर है तो आप इस वेबसाइट पे जाएं, जी हाँ, यूरोस पोर्टल में जाएं, जहां पे आपको 31 कंट्रीज का जो है वो आपको जॉब्स मिल जाती हैं। सर्च बॉक्स में लिखें ड्राइवर जॉब, इलेक्ट्रिशियन जॉब, प्लम्बर जॉब, तो आपको डायरेक्ट जॉब मिलेगी। अगर आपके पास हुनर नहीं है तो मेरे भाई जॉन शाकी आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। किसी एजेंट को, लंडे के एजेंट को पैसे देने की जरूरत नहीं है। अगर कोई आपको जॉब देने के पैसे मांगता है या जॉब लगवाने के पैसे मांगता है तो उसको ठेंगा दिखा दें, बोलें ये वेबसाइट हमारे पास है और यही सबसे बड़ा की है।